आउज़बिल्लाजीम बसम अल्हदल्लाबीन वसलासलमदिन इंशाअल्लाह आज हम बकरा के उन्नीसवें और बीसवें रुकू का मताल करेंगे पहले पिछली नशि में पढ़े गए दोनों रुकू का एक सा खुलासा तहवील काबा का मकसद तो ये देखना था कि कौन अल्लाह ताला के रसूल की इतबा करता है और कौन अपनी मन मर्जियाँ करता है नो आदम के लिए बैत अव्वल वही है जो मक्का में है और ये सब लोगों के लिए मरकज हदायत और सलामती है मन का किबला दुरुस्त कर लेने से वो तमाम अमूर जो रूहानी तरक्की में रुकावट हैं दूर हो जाते हैं और अल्लाह ताला की रहमत आपके शामिल हाल हो जाती है अल्लाह ताला के रसूल लोगों को अल्लाह ताला से ताल्लक क़ायम करने और अपना हासिल करने की अमली तरबियत देते हैं कामयाबी के हसूल के लिए कुरान करीम को सीखना और इस पर नबी पाक सल्लल्लाहु सल्ला वसलम की सीरत तज़बा की रोशनी में अमल करना लाजम है इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला अपने हबीब नबी पाक सल्लल्लाहु सल्ला वसम के तुफ़ैल हम सब को कुर करीम का सही मफो मतार फरमाएँ आइए मुताले कुरान का आगाज़ करते हैं सरेल बकरा रकू नंबर उन्नीस और बीस जो के आयत 153 से 167 पे मुश्तमिल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमानिर रहीम याह अय्युल्लिना आमिनो ऐ ईमान वालों अस्थैनु बिस्सब्रि वस्सलात इस्तियानत लो सबर और सलात से इनल्लाहा मास सबिरी बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है वला तुलई जक तलोफी सबल्लामवा और ना कहो मुर्दे जो कत्ल हो जाते हैं अल्लाह ताला की राह में बलायाम बलाकल्ला त शरू बल्कि वो बात हैं लेकिन तुम्हें शुरू नहीं है सबसे पहला जो अंडरलाइन लफज है वो है अस्तयीन इसका रूट है अम एन वावनत हासिल करना या आप कह हैं इतदाल हासिल करने के लिए किसी से मदद तलब करना सीख असिस्टेंट्स टू गेन स्टेबिलिटी दूसरा लफ्ज़ है सबील सबल से बना रास्ता अप्रोच और वे अमवात मौत से बना मुर्दे जिंदगी से महरूम और इसका वाहिद है मैयत आहया उन जिंदा बाहियात असा नू बब्र की जो टर्मिनोलॉजी है इसे थोड़ा सा गौर और करने की ज़रूरत है कि सलात और सब्र के ज़रिए से अपनी सलाहितों में इतदाद और पुख्तगी इसकी तलब करो क्योंकि यही कार तुम्हारा मददगार हो सकता है और इसी से अल्लाह की मुआवनत हासिल हो सकती है आश नंबर एक सौ चौवन है जिसमें ये इरशाद हुआ कि जो अल्लाह की राह में मारे गए उन्हें मुर्दा ना को इसी तरह की एक और आयत जो है वो सूर्य आल इमरान की आयत नंबर एक सौ उनहत्तर है इसका मफहूम है और तुम तो मत हसाब लगाए रखो जो कत्ल हो जाए अल्लाह की राह में कि वो मुर्दा हैं बल्कि वह ज़िंदा हैं अपने रब के पास रिस्क पा रहे हैं वला नबल वरनाकुम बे शेर मिनल खौफ वल जू और अलबत्त हम जाँचेंगे तुम्हें खौफ और भूख से व नकसिम में नल अम वाले वल अनफ से व समारात और अमवाल और, और समरात की कमी से व शर साबरीन और बशारत दें साबरीन को सब्र करने वालों को ल नबल वरनाकुम हम जरूर परखते हैं श्योरली वी विल टेस्ट यू अलू भूख Hunger. नक्सिम नुकसान और इंग्लिश में आप कह सकते हैं लॉस अलमवाल ये माल की जमा का सीगा है और माल उस चीज को कहते हैं जिसके आप मालिक हैं असमारात फल ये भी जमा का सीगा है और उसका वाहिदा समरा। तो ये किसी दरखत का फल भी हो सकता है और ये आपकी मेहनत का फल भी हो सकता है ये याद रखें कि ये खिताब इस रकू का खिताब शुरू हुआ है ईमान वालों से अब राय हक में उनके जज्बे की परख की जाती है और जो भी उस जांच पड़ताल में उस टेस्ट में कामयाब हो जाते हैं तो उन्हें अगले दर्जे में तरक्की दे दी जाती है अब इम्पॉटेंट ये है कि इन हालात में हमारी तर्ज़ अमल क्या होनी चाहिए सुर तोबा आयथ नंबर उनसठ वो हमारी रहनमाई करती है इसका मफहम है अगर ये राजी रहते जो दिया उन्हें अल्लाह ताला और रसूल ने और ये कहते हमें काफी अल्लाह ताला, अनक़रीब हमें देगा अल्लाह ताला अपने फजल से और उसका रसूल भी बेशक हम अल्लाह की तरफ रगबत रखने वाले हैं अल्लाह दीनाजा असवा बत मुसीबत वो जब पहुंचती है उन्हें कोई मुसीबत कालू इ ना ला व अननाजुन वो कहते हैं बेशक हम अल्लाह ताला ही के हैं और बेशक हमें उसी की तरफ लौटना है उलाए का लि सलाबात उमिरबरह यहीं हैं जिन पे सलाबात और रहमत है इनके रब से व उलाए का हुर मख्तूँ और यहीं हैं जो हदायत याफ़्ता हैं असवाबातुन उन पर आ पड़ती है या उन्हें पहुँचती है स्ट्राइक्सते मुसीबतुन मुसीबत तकलीफ अ कलैमटी और मिसफॉर्चून सलाबाद सलाबाद का रूट है सलो सुहाद लाम फो और ये वही रूट है जिससे लफ्ज सलाद भी बनता है शालाबाद तो के मीनिंग होते हैं वाबस्ती तल्लक वास्ता रिश्ता कोई नाता लिंकिंग रिलेशन या कनेक्शन अब ईमान वालों में से कुछ वो लोग भी हैं कि जब भी उन्हें कोई तकलीफ पहुंचती है तो कह देते हैं इन्ना है व इन्ना ला राज क्योंकि वो जानते हैं कि ये तकलीफ उन्हीं के किसी अमल का नतीजा है जैसा कि सुरह नसा आयत नंबर उनासी में इर्शाद है जो पहुंचती है तुम्हें कोई भलाई तो अल्लाह ताला की तरफ से है और जो पहुंचती है तुम्हें कोई बुराई तो तुम्हारे ही नफ्स की तरफ से है ऐसे लोगों के बारे में अलहज़ाब आयत नंबर तरतालीस और चवालीस में इर्शाद है और वो जो वाबस्त है तुमसे और उसके फरिश्ते भी ताकि नकाल ले जाए तुम्हें जुलमात से नूर की तरफ और ईमान वालों के साथ वो रहम फरमाने वाला है और उनकी तहैय जिस रोज़ वो मुलाकात करते हैं उससे सलाम है और तैयार है उनके लिए एक अजरेजीम सफ़ा बल मरवा तमिन शाह बेशक सफ़ और मरवा शायर अल्लाह से हैं पमन हज़ल अल बैता हवे तामरा फला जुनाहा लय यवाफा बेमा तो जो कोई हज करे बैठ का यह उमरा तो नहीं मजाका इस पर तोाफ करे इन दोनों में पमन तो ततवा खयरन फाइन अल्लाह शाहन लो कोई शौक से भलाही करे तो बेशक अल्लाह तदर शनास है अलीम है, असफा वल ये दो छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं जो हराम के करीब हैं सफर मरवा और सफा का जो अपना एक मीनिंग है वो होता है सख्त और अमवार पत्थर मरवा मरवा के मानी होते हैं एक नरम पत्थर आता हमारा उमरा करना जुना कुछ हर्ज या काबले इतराज तत्व एताते दिल से कोई काम करना खुशी खुशी करना शाकिर कदरदान हज और उम्र अल्लाह ताला के लिए है जिस किसी को भी इस्त हो तो उसे यह अमूर सर अंजाम देने चाहिए हज और उम्र में जिसमानी नफसानी और रूहानी इबादत का एक इंतहाई खूबसूरत अमसाज है उम्र या हज अदा करते हुए फ़राज़ की अदायगी के बाद इस सरजमी पर मौजूद शायर अल्लाह को देखने और इनसे मनसूब जायज रसूम को अदा करने में कोई हर्च नहीं है लेकिन एक बात हमें हमेशा मद्देनजर रखनी चाहिए पकामत मुकदस और दीगर शायर की ज्यारत हमारा ध्यान असली मकसद की तरफ ना हटा दें और वो है भलाई करना इन लदीना यक मा अनजलना बेशक जो छुपाते हैं जो कुछ हमने नादल किया है मिनल बजनात बलखुदाद फिल किताब बजनात और हदायत से बाद इसके हम खोल चुके इनको लोगों के लिए किताब में उलायका वह यही है इन पे लानत है अल्लाह ताला की और लानत है इन पे लानत करने वालों की हज का मकसद सुरज आयत नंबर अट्ठाईस में मशकूर है उसका मफहूम है ताकि मुशाह कर लें अपने लिए मुनाफा का और जिक्र करें अल्लाह ताला के नाम का और जाम मालूम में उन मवेशियों जो उसने उन्हें बतौर रिस्क दे रखे हैं सो खाओ इसमें से और खिलाओ तंग दस्त फकीरों को अब जो लोग भी हज और उम्र के असली मकसद को छुपाएं तो उन पर लानत है यानी वो अल्लाह रहमत से दूर कर दिए जाते हैं इल्ललजीना ताबू व असलहु मगर जो तायब हो जाए और इस्लाह कर ले व बयनु फ औलाय तबू अलैहिम और खोल कर बयान कर दें तो मैं उन पे तवज्जो करता हूँ। या आप कह सकते हैं मैं उनकी तौबा कबूल करता हूँ, बड़ा तव्वाबु रहीम और मैं तो बड़ा ही तवज्जो करने वाला रहम फरमाने वाला हूं इन्नलजीना काफरू व मातू व हुम कुफार बेशक जो काफर हुए और मर गए हालते कुफर में उलायम लाहनतुल्लाह वर्मलाय कहते वन आश अजमा यही हैं उन पर लानत है अल्लाह ताला की मलाइका की और लोगों की सबकी ऐसे लोग जो असली मकसद को पशीदा रखे होते हैं अगर वो तोबा कर लें अपने आवा की सलाह कर लें हकीीकी मकसद को लोगों के सामने खोलकर बयान कर दें तो अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल फरमा लेते हैं लेकिन इसके बरक्स जो लोग इस छुपाने की रिवश पे कायम रहते हैं और इसी हालत में मर जाते हैं तो रहमत से दूर कर दिए जाते हैं खालदीना दीना फीहा। पड़े रहते हैं इसी में लाज खफाफ होजाब हो बड़ा हम जुनजर हो ना खफफीफ होता है उन पर अजाब और ना दी जाती है उन्हें कोई मोहलत वा वाहिद और तुम्हारा अला है वह वाहिद ला इला रहीम नहीं उसके सिवा कोई अला वही रहमान है रहीम है। जो खफाफो तखफीफ की जाती है हल्का किया जाता है इज लेसन और लाइटेंट ये मोहलत दिए जाते हैं और रिप्रीव ऐसे कफ़रों के बारे में सूर्य इमरान की आयत नंबर सतासी और अठासी में इर्षात है उनकी जज़ा यही है कि उन पर लानत है अल्लाह की और मलाइका की और सब लोगों की पड़े रहते इसी में नई तकफीफ होती है उन पर अज़ाब में और ना मिलती है उन्हें कोई मोहलत अब ईमान वालों को हमेशा ये बात मद्देनजर नज़र रखनी चाहिए कि उनका हाजत यानी इल, इलाह अल्लाह शर्क है जो कि रबालमीन है अर रहीम है तो सुर अल्हम्दुलिल्लाह है रबालमीन और रहमान रहीम हमद अल्लाह की रब आलमीन का रहमान है रहीम है और सुर अला नाम आयत नंबर पैंतालीस और सब तारीफें अल्लाह ताला ही की जो रबालमीन नल किसा मावाते वलर बेशक तखलीके आसमान जमीन में और अख्तिलाफ लहार में बल फुलतीजर बेमाफन्नास और कश्ती जो चलती है बहार में जिससे नफा होता है लोगों को वह समय और जो नादर फरमायाल्ल तसमान से पाने वाह जाब हिल अर्दबाद मौत कर दिया इसे जमीन का बाद उसकी मौत के साफिया मिन मिनकुलदा अब्बा और फैला दिया इसमें हर तरह के जानदार खलक बनाना डिजाइन करना क्रिएशन अख्तिलाफ अदल बदल ये बदलते आना या आगे पीछे आना तो इंग्लिश में आप कह सकते हैं अल्ट्रेशन अल इसका आमतौर पर फूम लिया जाता है रात गरूब आफ्ताब से तलुव आफ्ताब का वकफा लैल वाहिद का सीगा है इसकी जमा है ली अनहार दिन सूरज तलु होने से लेके सूरज गरूब होने तक का वकफा आप कह सकें डे टाइम अलफुल्क कोई ऐसी चीज जिसमें तैरने की सिफ मौजूद हो और आमतौर तो पर इसका मीनिंग लिया जाता है कश्ती जरी जारी रहती है चलती जाती है सेल्स आर मूव अबाउट बस्सा एक खास तरकीब और तरकीब के साथ किसी चीज को बखेर देना इंग्लिश में आप इसे कहेंगे एन ऑर्डरली डिस्पर्सल द अब्बा जानदार इससे मुराद जमीन पे आहिस्ता रफ्तार से चलने वाले या रिंग कर चलने वाले जानदार लिए जाते हैं अरबी में दबाबा टैंक को भी कहते हैं जो कि आिस्तः रफ्तार से चलता है और उसके अंदर जो लोग मौजूद होते हैं वो दुश्मन की गोलियों से महफूज रहते हैं दाबा वाहिद का सीगा है और इसकी जमा है दवा अब अपम तौर पर इसका मीनिंग लिया जाता है क्रिएचर्स अब इस हायत में हमारी तवज्जो कायनात में मौजूद मुख्तफ तख्लिक मजा माय कार के साथ बामी तल्लक़ जो है उसकी तरफ तोजो दिलाई जा रही है साथ ही साथ अल्लाह ताला ने हमें अंधी तकलीफ पे नहीं बल्कि अक्ल श के साथ उसके निशानियों पे गौर गज़ करने और उनकी हकमों को समझने की तलकीन की है आयत जारी है व फिर तशरीफिर है व सहाबल बहन सहमशर व समर्द और गर्द शबाओं की और बादल जो मशर हैं बीच आसमान वमीन के ला या तिल्ले कौमी या केलून अलबत्त निशानियाँ हैं अक्लमंद कौम के लिए तो पहला अंडरलाइन लफज तशरीफ किसी चीज़ को मुख्तलिफ़ मुख्तलिफावियों से देखना और आप फेरना भी कह सकते हैं आइट्रेशन असहाब बादल को कहा जाता है मुशर काबू में किए हुए हैं सबजुगेटेड सब्जुगेटेड पुट अंडर कंट्रोल असमायमान को भी कहते हैं फा ऊँचाई ऊपर छत साहिबा इन सब के लिए असामा का इस्तेमाल होता है तो आप इंग्लिश में कहते हैं सकाई भी कह सकते हैं ओवर हेड भी कह सकते हैं सीलिंग भी कह सकते हैं और कैनोपी भी कह सकते हैं अब इन निशानियों पर गौर फिक्र करने से ये हकीकत बिल्कुल वाज़े हो जाती है कि ये कायनात एक इंतहाई बाम हस्ती के मनसूबे के तहत वजूद में आई है वही इसका इंतज़ाम और इंतराम संभाले हुए है और वही इसका माल के हकीकी है इस आयत से मिलती जुलती कई आयात कुरान करीम में मौजूद हैं और उनमें ये बात वाज तौर पर बता दी गई है कि वो कौन से लोग हैं जो इन निशानियों को समझ सकते हैं और इनसे बहरा मंद हो सकते हैं मसला सुर आल मरान आयत नंबर एक सौ नबे बेशक आसमानों और ज़मीनों की तख्लीक में और इखलाफ़ लैलो नहार में निशानियाँ हैं उलुलबाब के लिए सूर्य जासिया आयत नंबर चार में इशात है और तुम्हारी तख्लीक में और जो फैला रखें उसमें जानदार निशानियाँ हैं यकीन रखने वालों के लिए और सूर्य जासिया आयत नंबर पाँच अखिलाफ़ लैलो नहार और जो नाजुल फरमाता है अल्लाह ताली आसमान से रिस्क सुहाया करते जमीन का बाद इसकी मौत के और हवाओं की गर्दश में निशानियां हैं अक्लमंदों के लिए तो जिस एक चीज का वादे तौर पर पता चलता है कि जहनी तौर पर जितनी आपकी तरक्की हो चुकी है उसी लिहाज से आप इन निशानियों को समझ पाएंगे ना से मई या तखिंदो ने लाहे अंदादन और लोगों से कुछ जो अखस करते हैं औरों को अल्लाह ताला का हमसर जो हिब्बू नम कहुबिल्ला मोहब्बत रखते हैं उनकी जैसे मोहब्बत अल्लाह ताला की, तीनाश्दोब्ला और ईमान वालों को अल्लाह ताला की हब्बीद है वलोजर दीनाम इजन अजाब और अगर देख रखें जो जुल्म कर रहे हैं जब वो देखेंगे अजाब लिल्लाह जमी अल्लाह की है वह ताला, ताला के सिवादम बराबर शाह को मदबल इक्वल जैसे मोहब्बत हो या जिस तरीके से मोहब्बत हो और मोहब्बत का रूट है हबब और इसके लफ्ज़ी माने होते हैं किसी चीज की कुर्बत की ख्वाहिश और इंग्लिश में आप आमतौर पर कहते हैं लव या फेक्शन अशद्द ज्यादा मजबूत ज्यादा सख्त स्ट्रांगर अब इस आयत मुबारक में दो चीजें हैं पहली बात कुरान करीम के मुताबिक अल्लाह ताला से मोहब्बत का मतलब अल्लाह ताला के अहकाम पर जान के साथ अमल करना है जैसे सुर अला राफ आयत नंबर तीन में इरशाद है इतबा करो जो कुछ नाजल किया गया तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब से और मत इतबाकर उसे छोड़ के दूसरे अलिया की बहुत कम याद दहानी हासिल करते हो और अल्लाह ताला ने तबाह रसूल को अपनी मोहब्बत का तरीका करार दिया है जैसा कि सूर्य आल इमरान आयत नंबर इकतीस में, में इरसात है कह दें अगर तुम्हें मोहब्बत है अल्लाह ताला से तो मेरी इतबा करो अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा और बख्श देगा तुम्हारे गुनाह अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है और दूसरी जो एक ज़रूरी बात इस हायत में है कि जो लोग अल्लाह ताला की निशानियों पे गौर फिक्र नहीं करते और सितम बलाए सितम ये कि वो अल्लाह को छोड़ के अल्लाह की महलूक में से कुछ लोगों को या कुछ चीज़ों को अपना हाजत रबा बना लेते हैं और अपनी सारी तो उनी से वाबस्ता कर लेते हैं तो वो शदीद अदाब के मुस्तक हो जाते हैं नगाहों से पर्दा हटने की देर है सब कुछ बिल्कुल वाज तौर पर सामने आ जाएगा और यह हकीकत अया हो जाएगी कि तमाम कुत अल्लाह तला के हाथ में ला इल्ला है लाहौला तो नबाउ जब बेतल की जाहिर करते हैं जिनकी इत की गई उन लोगों से जिन्होंने इतबा की वराबुल अजाब अवता कत बहबाब और देखें अजाब और कत हो जाए इनके इसबाब तबर्रा बरात का इजहार करना बड़े जुमा हो जाना अलग थलग हो जाना लातलक हो जाना वुड डिस अ तो बेव इतबा किए गए वर फॉलोड अबाउ जिन्होंने इतबा की फॉलोड तकत्ता कता हो गए कट गए अलबाब इसका रूट है सबब और इसका अपना एक मीनिंग होता है डोर या रस्सी भी आप कह सकते हैं लेकिन रस्सी का एक सिरा किसी एक चीज के साथ बंधा होता है दूसरा सिरा जो कोई थाम ले इसलिए इसका मीनिंग तलकात भी होता है वास्ते भी होता है रिलेशन और कॉड अब इस मौके पे जिनकी तबाह की गई वो अपने पैरोकारों से एजार ला तलकी करते हैं इस तरह उनके सारे बाय में रिश्ते और तलक खत्म हो जाते हैं वकिन न तबाह और कहें जिन्होंने इतबा की लव अन्ना लना कर रहा था पाना तबर्रा मिनहुम कमा तबर्रा मिन्ना काश के हो जाए हमारे लिए मुकर जाना तो हम ला तलकी करें इनसे जैसे ये ला तलक हुए हमसे कजाल का जुरी है असरा तम अलई हिम इसी तरह दिखा देता है अल्लाह ताला उन्हें उनके अमाल की हसरतें दें बमा बेख़ार जीना मिनार और नहीं है वो निकलने वाले आख से कर्रा तन करार से बना दोबारा जाना तकरार होना दोबारा वापसी होना रिकरेंस इक्विंग रिटर्न अगेन हसरात पछतावे रिग्रेट्स बेखार जीन निकलने वाले विल कम आउट अब पैरोकारों पे यह हकीकत खुल जाएगी कि जिन लोगों को उन्होंने जिन लोगों को उन्होंने अपना कारसा समझ रखा था वो तो खुद मोहताज हैं वो तो खुद मखलूक हैं ऐसे मौके पे वो इस ख्वाहिश का इजहार करेंगे कि अब अगर उन्हें दोबारा दुनिया में आने का मौका मिल जाए तो वो भी उन लोगों से इसी तरह ला तलक हो जाएँ जैसे इस मौका पे वो उनसे ला तलक हो गए उनकी ये ख्वाहिश अपनी जगह लेकिन उन्हें अपने किए हुए अमाल की सज़ा नहीं है याद रखें इस दुनिया में रहते हुए हमें दूसरे लोगों के साथ दीगर मखलूक के साथ तल्लक रखना है लेकिन मखलूक के साथ जब ये ताल्लक केयर ऑफ अल्लाह होगा तो भलाई का बायस होगा वरना यही ताल्लक खसारे का बायस बन जाएगा एक सा खुलासा इन दोनों रुकू का सच्चाई का रास्ता चैलेंजों से भरा हुआ है सच्चे मोमन सबर और सलाद के जरिए अल्लाह ताला से मुआवना तलब करते हुए अपनी मंजिल की तरफ गामचंद रहते हैं क्योंकि उन्हें यकीन है कि सब कुछ अल्लाह ताला का है और उसी की तरफ लौटना है इस सफ़र में अगर कोई मकसद के असूल के लिए अपने आप को कुर्बान कर देता है तो उसे मुर्दा नहीं कहा जाता वो जिंदा हैं लेकिन आम आवाज़ से उनकी ज़िंदगी का अदराक नहीं किया जा सकता खाना काबा बनी नवादम के लिए हदायत और सलामती का मरकज़ है जहाँ हज और उम्र जैसी वादात और दीगर मजहबी रसूमा अदा की जाती हैं तो जो कोई भी हज और उम्र के हकीकी मकसद पर छुपाता है अल्लाह ताला की रहमत से दूर कर दिया जाता है अल्लाह तबारक तौर ने कुरान करी में बारहा इस कायनात में फैली हुई निशानियों पर गौर वफिक्र की तलकीन की है इन निशानियों पर गौर करने का एक ही नतीजा निकलता है कि ये सारी तख्लीक किसी अजीम हस्ती के मनसूबे के तहत वजूद में आई है और वही इसका इंतज़ाम चला रहा है और वह हस्ती अल्लाह ताला है और वही बंदगी का हकदार है कुछ लोग अल्लाह ताला के मखलूक में से किसी और को उसका हमसर करार देते हैं और उनकी अंधाधुंध पैरवी करते हैं उन्हें अपना हारत रवा गर्दानते हैं ऐसे लोगों को अपनी गलती का एहसास उस वक़्त होगा जब उनके गलत तर्ज अमल के नतज किसी न किसी अज़ाब की सूरत में उन पर जाहिर हो जाते हैं अल्लाह तब को कुरान करीम का सही मफह मतः फरमाएँ और हमें इस पर नबी पाक की सत मुबारक के मुताबिक अमल करने की तोफ़ी का नायत फरमाएं सदक अल्लाहीम सल्ल तबीब ही मुहमद वालम